अस्सलाम वालेकुम। एलआरएच रिस्पायरेटरी डिवीज़न के साथ आज फिर मैं अतीकुर रहमान रिस्पायरेटरी थेरेपिस्ट, और आज आपके साथ फिर डिस्कस करेंगे दूसरे मोड ऑफ वेंटिलेटर पे जो लास्ट टाइम रह गया था। वो क्या मोड वेंटिलेटर का मोड है? वो मोड है SIMV, सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन। तो ये कौन सा मोड है? तो हमने दो मोड्स पढ़े थे, एक था कंट्रोल मोड और दूसरा था सिंक्रोनाइज मोड। तो जिस तरह आपका नाम जो है वो इंडिकेट करता है कि सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन, कि मैंडेटरी वेंटिलेशन के दरमियान आपकी सिंक्रोनाइज ब्रेथ होते हैं पेशेंट्स और वेंटिलेटर के दरमियान। फॉर एग्जांपल, अगर आपका पेशेंट है, वेंटिलेटर ने यहाँ पे पेशेंट को एक सांस दे दिया, ठीक है, अभी यहाँ पे पेशेंट चाह रहा है कि मैं खुद से एक सांस लेता हूँ, तो वेंटिलेटर उसको अलाउड कर लेता है कि आप खुद सांस ले ले। फिर आप वेंटिलेटर ने कहा मैं सांस ले देता हूँ, फिर वेंटिलेटर ने कहा मैं अपना सांस दे रहा हूँ। फिर नॉर्मली क्या होता है कि जब भी आप कंट्रोल वेंटिलेशन करते हैं तो कंट्रोल वेंटिलेशन में आपकी ये वाली जो ब्रेथ है इसको हम असिस्टेड ब्रेथ कहते हैं, और ये एक कंट्रोल इतना तक जाता है। लेकिन SIMV में क्या होता है? SIMV में हम एक चीज़ ऐड कर लेते हैं जिसको प्रेशर सपोर्ट कहते हैं, और उस प्रेशर सपोर्ट के साथ आपकी ये वाली जो ब्रेथ है ये वो होती है, उनको सपोर्ट मिल रहा होता है। बाकी उसकी पेशेंट की जितनी भी उनकी टाइडल वॉल्यूम है, उनका प्रेशर है, वो जितने टाइम तक उस ब्रेथ को मेंटेन करता है, ये सारी एफर्ट्स पेशेंट की अपनी एफर्ट्स होती है। ये पेशेंट का अपना ट्रिगर है, उसके यहाँ पे लिमिटेड है, फिर साइकिल और फिर एक्सहेल, ये एक पूरा ब्रेथ जो होता है वो पेशेंट का अपना एक ब्रेथ होता है, ठीक है। तो SIMV में क्या होता है? SIMV में सिंक्रोनाइज्ड है। सिंक्रोनाइज का मतलब ये है कि आपकी पेशेंट और वेंटिलेटर एक दूसरे को सिंक्रोनाइज कर रहे हैं, एक दूसरे को फैसिलिटेट कर रहे हैं कि अगर वेंटिलेटर ने सांस देना होता है तो पेशेंट को रिलैक्स होता है, लेकिन जब पेशेंट सांस ले रहा होता है तो वेंटिलेटर उनका वेट कर रहा होता है, एक दूसरे को फैसिलिटेट कर रहे होते हैं। सिंक्रोनाइज इंटरमिटेंट मतलब ये है कि कभी पेशेंट सांस ले रहा है, कभी वेंटिलेटर एक दूसरे को सांस दे रहे हैं। मैंडेटरी वेंटिलेशन का मतलब ये है कि अगर फॉर एग्जांपल आपने किसी पेशेंट को 16 या 18 ब्रेथ्स देने हैं और आपने सेट किए हैं, ये मैंडेटरी वेंटिलेशन है। इसके अलावा अगर कोई ब्रेथ्स देने होते हैं तो आपके स्पॉन्टेनियस ब्रेथ्स हैं या पेशेंट के अपने ब्रेथ्स हैं। तो इनमें नॉर्मली फ्रेंडली मोड पेशेंट इस मोड्स को, वेंटिलेटर के मोड्स को फ्रेंडली मोड कहते हैं। फ्रेंडली मोड का मतलब ये है कि ये पेशेंट का वेट करता है और पेशेंट वेंटिलेटर का मोड वेट करता है, और एक दूसरे को फैसिलिटेट कर रहे होते हैं और एक दूसरे को देख रहे होते हैं। तो इसकी इंडिकेशन क्या है? नॉर्मली जब भी ICU में हमारे साथ पेशेंट आता है, मेरी फर्स्ट प्रायोरिटी ये होती है कि पेशेंट को SIMV मोड पे डाल दो। अगर आपको लगता है कि ये पेशेंट को कंट्रोल मोड के लिए, लोग यहाँ पे थोड़ी सी मिसअंडरस्टैंड कर जाते हैं कि अगर आपका पेशेंट SIMV मोड पे है तो इसका मतलब ये कि कंट्रोल वेंटिलेशन नहीं हो रही। बिल्कुल कंट्रोल वेंटिलेशन हो रही। जब भी आपका पेशेंट सेडेट रिलैक्स हो और SIMV पे हो तो ये मोड आपका कंट्रोल वेंटिलेशन है। SIMV बिल्कुल बेस्ट मोड है, पेशेंट फाइट नहीं कर उसके साथ, उनकी कम्प्लिकेशन थोड़ी सी कम है, पेशेंट इस मोड पे ज़्यादा तकता नहीं है, तो इसको पेशेंट फ्रेंडली मोड कहते हैं। उनमें क्या क्या होता है? नॉर्मली उनमें आप जब भी आप पेशेंट को, मेरी यही सजेशन है कि जब भी आप पेशेंट को डालते हैं और आपके साथ कोई बहुत ही उनकी रिक्वायरमेंट ना हो, तो नॉर्मली सारे पेशेंट को SIMV पे डालना चाहिए। तो SIMV में क्या करते हैं? SIMV में दो तरह के होते हैं। आपने क्या करना है? वॉल्यूम कंट्रोल पे करना है या आपने प्रेशर कंट्रोल पे करना है। अगर आपका बच्चे हैं, ओल्ड एज है, लंग कंप्रोमाइज़ है, तो आप क्या करते हैं? आप कंट्रोल मोड पे डालते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके पेशेंट नॉर्मल है, स्टेबल है, और जिसमें हम रूटीन में यूज़ करते हैं, तो उसके लिए हम वॉल्यूम कंट्रोल यूज़ करते हैं। वॉल्यूम कंट्रोल में आप क्या करते हैं? वॉल्यूम कंट्रोल में आप किसी उनका वॉल्यूम जो है वो सेट कर लेते हैं, ठीक है, और आपका जो प्रेशर है वो वेरिएबल होता है। इसका मतलब ये है कि आप फॉर एग्जांपल वॉल्यूम दे रहे हैं, ठीक है, पेशेंट के वॉल्यूम दे रहे हैं, और उनके लंग्स में जो प्रेशर बन रहा होता है वेरिएबल होता है, वो कभी ऊपर जाता है, कभी नीचे आता है, वो उनके कोई फिक्स हम नहीं कर सकते। तो ये जो मोड्स हैं, ये मोड्स को हम कहते हैं कि वॉल्यूम कंट्रोल मोड है, ठीक। दूसरा है आपका पेशेंट कंट्रोल। पेशेंट कंट्रोल में हम क्या करते हैं? हम प्रेशर को सेट कर लेते हैं और आपका वॉल्यूम जो है वो वेरिएबल होता है, ठीक है। आपका वॉल्यूम हम पेशेंट को प्रेशर को सेट कर लेते हैं
प्रेशर नीचे जो है लंग को एक्सपेंड कर लेता है और उसका वॉल्यूम जो है वेरिएबल हो जाता है। तो इस कंट्रोल मोड में हम वो सेट कर लेते हैं। इस वॉल्यूम कंट्रोल में क्या होता है, वॉल्यूम कंट्रोल में आपने क्या करना है, फ्रिक्वेंसी सेलेक्ट करना है, आपने उसका टाइटल वॉल्यूम सेलेक्ट करना है, आपने उसका पीप सेलेक्ट करना है, आपने FiO2 सेलेक्ट करनी है, और एक जो चीज़ होती है जिसको प्रेशर सपोर्ट कहते हैं वो आपने सेट करनी होती है, और आप क्या IA रेशो और फ्लो जो है आप सेलेक्ट कर लेते हैं। ये 7 चीज़ें आप सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो वॉल्यूम कंट्रोल में टाइटल वॉल्यूम का फार्मूला वही फार्मूला है, वही यूज़ करें, ठीक है। उसके बाद जो आपका रेस्पिरेटरी रेट है, चिल्ड्रन एडल्ट में आपने कितना रखना है, 12 to 18 रखें, चिल्ड्रन में आप 18 to 25 रखें, न्यूनेट में आप 25 to 35 रखें, ये आपका रिस्पायरेटरी रेट है। उसके बाद आपका पीप है, पीप बच्चों में हम कम रखते हैं, एडल्ट में हम ज़्यादा रखते हैं। उसके बाद आपका FiO2 है, जब पेशेंट की ऑक्सीजन कम हो जाती है तो आपने FiO2 को इंक्रीज़ करना है। जब आपकी FiO2 कंप्लीट हो जाती है, आपका PO2 लेवल अच्छा आ रहा है तो आप उसके FiO2 को कम कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद जो है आपका फ़्लो सेलेक्ट कर लेते हैं, 1 ml पर kg के हिसाब से फ़्लो दे देते हैं, आपका ये रेशो आ जाता है, और आप ये सारी चीज़ें आपके वॉल्यूम कंट्रोल मोड में आ जाए। प्रेशर कंट्रोल में ये सारे चेंजेस होती, ये सारे सेटिंग्स होती, सिर्फ वॉल्यूम की जगह आपने प्रेशर को सेट करना होता है, और आप एक्सहेल टाइटल वॉल्यूम को उस हिसाब से देखते हैं फिर, ठीक है। तो ये आपका आ गया वो सिंक्रोनाइज इंटरमीडिएट मैंडेटरी में। इनकी इंडिकेशन क्या है, कोई भी पेशेंट अगर आपका इंटूबेटेड है, ठीक है, इंडिकेशन कोई भी अगर आपका पेशेंट इंटूबेटेड है तो मेरी यही सजेशन है, चाहे वो विद सेडेशन रिलैक्सेंट हो या विदाउट सेडेशन रिलैक्सेंट हो, तो आप सबसे पहले उसको SIMV पे डाल दें, ठीक है। फ्रेंडली मोड है, इजीली है, सबको आता है। इनका एक फ़ायदा ये होता है कि पेशेंट के जितने भी स्पॉन्टेनियस ब्रेथ्स होते हैं, जब वो अपने ब्रेथ्स ले रहा होता है तो उनके लिए एक सपोर्ट यूज़ होता है, और उसको हम प्रेशर सपोर्ट कहते हैं, कि अगर आपकी वो एयरवे की रेजिस्टेंस को कम करता है और आपके एक्सहेलेशन को, वेंटिलेशन को इम्प्रूव करने की कोशिश करता है। इसकी कम्प्लिकेशन, इसकी कोई ख़ास कम्प्लिकेशन नहीं है, सिर्फ इसमें से ये है कि इसको हम वीनिंग मूड कहते हैं। बाकी वही कम्प्लिकेशन जो कंट्रोल वेंटिलेशन के वेंटिलेटर एसोसिएटेड निमोनिया है, पेशेंट थक जाते हैं, रिस्पायरेटरी इनका कंप्रोमाइज़ हो जाती है, ये सारे उनके कम्प्लिकेशन या उसमें हैं। ये इसका आ गया, हमने SIMV पे पेशेंट को डाल दिया, तो हम पेशेंट को फिर ऑब्ज़र्व करते हैं कि आपके फॉर एग्जांपल पेशेंट के अपने एफ़र्ट्स कितने हैं। पेशेंट जो है, जब भी आपका लगता है कि आपके पेशेंट को आपने SIMV पे डाल दिया, ठीक है, तो फिर हम तो पूरा उस पर SIMV पे नहीं डालते, फिर उसको हम वीन ऑफ करने की कोशिश करते हैं। तो पहले हम, सबसे पहले मैंने आपको क्या कहा था कि जब भी हमारे साथ पेशेंट रिसीव होता है तो हम EC पे डाल देते हैं फॉर 24 आवर, उसको सेडेट रिलैक्स रखते हैं, ठीक है। उसके बाद हम पेशेंट को शिफ्ट कर लेते हैं SIMV पे, SIMV पे पेशेंट को शिफ्ट कर लेते हैं, उसको थोड़ा सा सेडेशन दे देते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम पेशेंट डालते हैं स्पॉन्टेनियस पे। स्पॉन्टेनियस में क्या होता है कि हम सेडेशन को ऑफ कर लेते हैं, SOS जो है उनको पेन किलर दे देते हैं। तो यहाँ पे स्लोली यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे 100% पेशेंट के वेंटिलेटर कंट्रोल में होता है, यहाँ पे 50-50 होता है, मतलब पेशेंट अपने भी ब्रेथ ले सकता है, वेंटिलेटर की भी उसमें से ब्रेथ होते हैं, और यहाँ पे बिल्कुल पेशेंट का एफर्ट्स अपने एफर्ट्स होते हैं, वेंटिलेटर का यहाँ पे सिर्फ उनके साथ सपोर्ट होता है, थोड़ा सा उनको वेंटिलेटर सपोर्ट दे रहे होते हैं। तो SIMV हमने पेशेंट को AC पे डाला, फिर उनको जब हम एक्सटूबेट करते हैं तो फिर उसको SIMV पे डाल देते हैं, और SIMV पे फिर आते हैं स्पॉन्टेनियस के बाद। तो हम क्या करते हैं जब पेशेंट को हम SIMV से स्पॉन्टेनियस पे लेकर जाते हैं, तो हम भी अगर फॉर एग्जांपल हमारा पेशेंट होता है और उसको हम वीन ऑफ की तरफ लेकर जाते हैं, तो पहले उसकी हम देखते हैं कि अगर वो पेशेंट हमारा SIMV पे है तो SIMV पे हम क्या देखते हैं कि उसका जो टाइडल वॉल्यूम है वो अच्छा बन रहा है कि नहीं, टाइडल वॉल्यूम अच्छा बना रहा है, सही टाइडल वॉल्यूम बना रहा है, ठीक है। उसके बाद पेशेंट का अपनी जो रिस्पायरेटरी रेट है उनको देखते हैं कि पेशेंट का सही से जो उनकी अपनी ब्रेथ है, 2 तरह की ब्रेथ, एक पेशेंट ब्रेथ है और एक वेंटिलेटर ब्रेथ है। वेंटिलेटर तो चलो उनके कंट्रोल में, लेकिन पेशेंट की जो अपने ब्रेथ्स होते हैं, ओन ब्रेथ्स ऑफ द पेशेंट्स, उनमें क्या होता है कि उनका टाइडल वॉल्यूम अच्छा है, वो उस टाइम तकते नहीं है, बिल्कुल रिलैक्स रहते हैं। वो पेशेंट ज़्यादा टेकिकार्डिक तो नहीं है, मतलब टेकिकार्डिक नहीं, सॉरी, आपका पेशेंट ज़्यादा टेकिपनिक तो नहीं है इस कंडीशन में, आपका पेशेंट इप्निया में तो नहीं चला जाता, मतलब उसकी रिस्पायरेटरी रेट वो बिल्कुल कम ही नहीं होती, जो नॉर्मल 10 है या 12 आपने सेलेक्ट किया उससे नीचे तो नहीं जा रहा आपका टाइडल वॉल्यूम।
तो उस कंडीशन में आपका टाइडल वॉल्यूम उनका सही है। उनका जब आप उनकी FiO2 रिक्वायरमेंट है वो नॉर्मल तक आ जाती है, मतलब आप 30% तक आ जाती है, तो आपको लगता है कि ये पेशेंट मेंटेन कर पाएगा विद ऑक्सीजन 2 या 3 लीटर ऑक्सीजन, उसको हम स्टार्ट कर लेंगे। इसके बाद जो है आपकी उनकी अदर जिसकी काज के लिए हमने इंटूबेट किया था वो भी थोड़ा सा इम्प्रूव हो रहा है, तो फिर हम क्या करते हैं, इस पेशेंट को हम अगर हमें लगता है कि ये पेशेंट थोड़ा सा ठीक हो रहा है, पहले हम उनका क्या करते हैं, उनका FiO2 कम कर लेते हैं पहले। उसके बाद हम क्या कर लेते हैं, उसके बाद हम उसका प्रेशर सपोर्ट को कम कर लेते हैं, ठीक है। अगर प्रेशर सपोर्ट भी के साथ और कम प्रेशर सपोर्ट के साथ, कम FiO2 के साथ पेशेंट मेंटेन कर रहा होता है, फिर हम उसको डालते हैं स्पॉन्टेनियस मोड पे। स्पॉन्टेनियस या इसको PSV प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन, या फिर उसके बाद PEEP, उसमें से हम स्पॉन्टेनियस में हम क्या करते हैं, स्पॉन्टेनियस में हम पेशेंट को FiO2 दे देते हैं, तो कम FiO2 दे देते हैं, मिनिमम FiO2 दे देते हैं। उनके बाद उसको प्रेशर सपोर्ट दे देते हैं, नॉर्मली हम 12 प्रेशर सपोर्ट हमने उनको दे दिया और उसको हमने PEEP दे दिया, ठीक है। उस प्रेशर सपोर्ट को फिर हम कम कर लेते हैं, ठीक है। और अब जब भी आपको लगता है कि आपकी प्रेशर सपोर्ट 0 पे आ गया, ठीक है, P5 पे आ गया और FiO2 फॉर एग्जांपल अगर 30% है, 35% है, तो हम इसको कहते हैं कि स्पॉन्टेनियस मोड में क्या होता है, स्पॉन्टेनियस मोड में आपके कंट्रोल ब्रेथ्स नहीं होते, आपकी असिस्टेड ब्रेथ्स नहीं होते, पेशेंट खुद से ब्रेथ जो है वो ट्रिगर कर लेता है, ठीक है। खुद पेशेंट जो खुद से ब्रेथ को कंप्लीट कर रहा होता है, ये सारे आपकी कंट्रोल स्पॉन्टेनियस वेंटिलेशन में आ जाती है और उसमें आपके कंट्रोल या असिस्टेड ब्रेथ्स नहीं होते, सिर्फ वेंटिलेटर एक आपकी ब्रेथ्स को असिस्ट कर रहा होता है। तो ये आपका स्पॉन्टेनियस आ गया, तो हम प्रेशर सपोर्ट को 0 पे लेकर जाते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद हम उसको पेशेंट को क्या है, स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग ट्रायल वो दे देते हैं कि वो खुद से अपनी ब्रीदिंग ट्रायल जो है, जिसको हम TPs ट्रायल भी कह लेते हैं, कि आप TPs पे उनको हम डाल देते हैं और उनको फिर हम देखते हैं कि उस कंडीशन में आपका पेशेंट बहुत ज़्यादा टेकिकार्डिक तो नहीं हो जाता, या आपका पेशेंट बिल्कुल इतनी में तो नहीं जाता, और उसके बाद हम उनकी ABGs कर लेते हैं। अगर उनकी ABGs नॉर्मल है तो इसका मतलब ये उसका रेस्पिरेटरी सिस्टम नॉर्मल है, और फिर उसको नॉर्मली हम एक्सटूबेट कर लेते हैं। तो ये एक छोटी सी समरी थी रिगार्डिंग वेंटिलेटर के मोड्स के और उनकी जो बेसिक्स पैरामीटर्स हैं कि आपने कौन कौन से पैरामीटर किस तरह सेट करने होते हैं। इंशाल्लाह फिर मिलते होंगे। थैंक यू सो मच।